चाइना वाले देखो कैसे अजीबोगरीब चीजें बनाते रहता है। ये बॉक्स तो हर बच्चे के पास होता है जिसमें वो अपना पेन पेंसिल रखते हैं, लेकिन चाइना वालों ने इसमें भी फिंगरप्रिंट लगा दिया जिसे सिर्फ वो ही बच्चा खोल सकता है जिसका ये बॉक्स है। आपने रॉकेट पटाखा तो बहुत बार जलाया होगा, लेकिन चाइना का रॉकेट पटाखा देखो कितना अलग होता है, जो बिल्कुल एक प्लेन की तरह उड़ता है और ये फटता भी है। अब इस मशीन को देखो, इसमें बटन दबाने से खाना निकलता है, लेकिन जब इसने 2 नंबर के बटन को दबाया तो कुछ ज्यादा ही खाना निकल गया। ऐसा क्यों हो रहा है? जब इसने पता करने के लिए मशीन को खोला तो कुछ ऐसा नजारा दिखा।